अस्सलामुअलैकुम। शुरुल्लाह की बाबरकत नाम से जो निहायत रहम वाला है, मैं हूँ राबी। आप देख रहे हैं राबी फूड सीक्रेट्स। हाँ जी, चटखारा मिर्च नहीं खाई कभी, चटखारा मिर्च का सालन नहीं खाया, तो आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़े का चटखारा मिर्च का सालन, जो आजकल बहुत ज़्यादा वायरल है। पर है ये बहुत ही पुराने ज़माने का, क्योंकि हम अपने बचपन में इसे खाया करते थे। मैं आपको बनाना सिखाऊंगी, बहुत ही आसान और बहुत जल्दी से झटपट से ये चटखारा मिर्च बन के तैयार हो जाती है। शुरू करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके लिए हमने लेनी है ग्रीन। एक पाव मैंने इसमें मिर्ची ली है, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, आपने कितनी खानी है, आपकी कितनी फैमिली है। तो ये 3 बंदों के लिए मैं बना रही हूँ, ये आपने याद रखना है कि कितने बंदों के लिए, क्योंकि ये इतनी मज़े की बनती है कि आपने इसको सारी चट कर जाना है। तो इसको हमने अच्छे से पहले वॉश कर लिया, फिर हमने इसके कट लगाए हैं। मैंने इसके जो ज़्यादा मोटे वाली हैं, इसके 4 कट लगा कर इसके जो बीज हैं ये रिमूव कर रही हूँ। ये आम जो हमारे आती है हरी मिर्च, वही वाली है, पर ये तीखे वाली नहीं है। एक तीखी मिलती है, वो वाली नहीं है, ये फीकी होती है थोड़ी, तो इसका इतना ज़्यादा फ्लेवर नहीं होता। अक्सर बहुत ज़्यादा तीखी मिर्च होती है, फिर वो कान के पर्दे ही आपके फाड़ेगी, इसलिए आपने फीके वाली लेनी है, ज़्यादा तीखी मिर्च नहीं लेनी। ये देखिए, ये जो पतली पतली हैं इसके 2 हिस्से कर देंगे, और जो ज़्यादा मोटी हैं इसको हमने 4 हिस्सों में तकसीम कर देना है। कोशिश करें कि आपको पतली वाली मिले, और मुझे वो वाली कम मिली, और छोटी छोटी फिर आपने देखनी है कि छोटी छोटी हों, वो ज़्यादा मज़े की बनती हैं और इतनी मज़े की लगती हैं, यकीन जाने कि आपका दिल करेगा कि दोपहर को बनाई है तो सारी रोटियां ही हम खा जाएं। तो इतनी मज़े की ये बन के तैयार होती हैं। सारियों के हमने बीज रिमूव कर दिए हैं, जो पतली हैं इनके बीज मैंने बीज में से रिमूव नहीं किए, इसके अंदर ही हैं, क्योंकि हमने इसमें लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं करना। इसका मसाला बनाएंगे जो इसके अंदर फिल करेंगे, उसमें मैंने हाफ चम्मच ली है सूखा धनिया, 1 चम्मच बड़े वाला भर के मैंने इसमें डाल दिया है नमक का। ये नमक बहुत ज़रूरी है इसका तीखापन कम करने के लिए। और कुटा हुआ पिसा हुआ ज़ीरा मैंने लिया है हाफ से थोड़ा सा 2 चुटकी करीब, 2 चुटकी हमने इसमें लिया है हल्दी का, वो कलर देने के लिए है, ज़रूरी भी नहीं है कि आप हल्दी डालें, पर डालेंगे तो ज़्यादा बेहतर है। इसके दरमियान में ऐसे पकड़ते जाएंगे और इसको हम फिल करते जाएंगे। सारी मिर्चों को आपने ऐसे ही फिल कर देना है। इससे क्या होगा, एक तो ये चटखारेदार होगा, एक तो मज़ेदार होगा। एक चीज़ मैं बताना भूल गई, वो थोड़ी सी स्किप भी होगी। इसमें मैंने चाट मसाले का भी 1 चम्मच भर के डाला है। आपने चाट मसाला भी लाजमी डालना है, उसके साथ ये ज़्यादा चटपटा सा होगा। तो लेमन वगैरह डालने की इसमें ज़रूरत नहीं है, ये चाट मसाले के साथ ही बहुत चटपटी सी बनेगी। तो इन सारी मिर्चों को फिल करने के बाद हम इसको फिर से बर्तन में रख देंगे। किसी भी आप इसे बर्तन में रख दें, जिसमें पहले निकाला था उसमें भी रख सकते हैं, तो मैं उसी में रख रही हूँ। इधर मैंने कुकिंग ऑयल गर्म करना रखा है, आप चाहे तो इसे घी में भी बना सकते हैं, पर कुकिंग ऑयल में ज़्यादा इसका फ्लेवर मज़े का आता है, और ये ठंडी भी नहीं जल्दी होती। इसमें हाफ चम्मच मैंने कलौंजी का डाला है, हाफ चम्मच ही इसमें मैंने डाला है मेथी दाने का, और इन दोनों को हमने हल्का सा ही इनको करना है कि हल्का सा ही इनके बबल्स से आने लगे, क्योंकि ये साथ में पकते जाएंगे, ऐसे ये कड़वे हो जाएंगे। तो जब हरी मिर्चें हैं वो भी हम उठाएंगे, वो भी सारी इसके अंदर डाल देंगे, तो आप इसका साउंड सुन सकते हैं कितना ज़बरदस्त आता है, दिल को सुकून देने वाला माशाल्लाह से। ये देखें, ये हमारे बचपन में बना करती थी, आजकल बहुत ज़्यादा वायरल है। हमारी अम्मी जब सालन नहीं हुआ करता था, तब हमारी अम्मी दोपहर को हमें ये बना के दिया करती। सारे बहन भाई लड़ाई करते थे कि ये वाली मिर्च हमने लेनी है, वो वाली हमने लेनी है, सबकी ऐसी ही हमारी लड़ाई हुआ करती थी। हम माशाल्लाह से 7 बहन भाई थे, इनमें से एक आपकी फोत हो गई है। अल्लाह ताला उनको जन्नत फिरदौस में आला मकाम फरमाए, और मेरी अम्मी को भी अल्लाह ताला जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। तो मेरी अम्मी ऐसे बना के हमें दिया करती थी, तो इतनी मज़े की ये लगती हैं, यकीन जाने कि आपका दिल करेगा बार बार बना के खाएं। आजकल तो ज़्यादा वायरल होगी, पर हमने अपने बचपन में इसे बहुत ज़्यादा खाया है दोपहरों में। ज़्यादातर ये गर्मी की दोपहर में बहुत अच्छी लगती है। इसका कलर आप देख सकते हैं चेंज हो गया है। आपने इसको ज़्यादा, अगर आपका दिल करे तो आपने ज़्यादा ब्राउन कर लेना है, नहीं तो इसी स्टेज पे उतार देंगे तो थोड़ी ये तीखी होंगी। तो मैं इनका इसलिए थोड़ा सा कलर तेज़ करूँगी कि ये इनका तीखापन भी ख़त्म हो जाएगा, और इतनी क्रिस्पी सी ये बन जाएंगी कि दिल करेगा पूरी मिर्च एक ही निवाले के साथ खा ली जाए, इतनी मज़े की ये बनेगी। तो माशाल्लाह मिर्चें हमारी बन के तैयार हैं, इनको अब उतार देते हैं, और कोई भी मसाला इसमें नहीं जाता। अगर आप चाहें तो मसाले ना भी डालें, अकेले नमक के साथ भी बनाएंगे तो ऐसी ही मज़ेदार बनेगी। प्लेट में इसे डाल लेते हैं,
तंदूर की रोटी या फिर इसको आप घी में लगी हुई जो चोपड़ी हुई रोटी होती है, पंजाबी में हम देसी घी लगा देते हैं उसको बोलते हैं चोपड़ी हुई रोटी, वो हो उसके साथ इंतहाई मज़े की ये लगती है। यकीन जाने कि आपका दिल करेगा रोज़ बनाएं और रोज़ दोपहर को ये बना के झटपट में खाएं। 5 मिनट में ये ज़्यादातर बन के तैयार हो जाती है। ज़्यादा टाइम लगेगा तो आपके 10 मिनट लग जाएंगे। अगर आपकी ज़्यादा हरी मिर्चें होंगी तो कैसी लगी ये मेरी आज की हरी मिर्च का सालन, आपने मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। चटखारा हरी मिर्च हमारी बन के तैयार है, बहुत ही मज़े की। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। खुश रहें, खुश रहने दें, मुझे दें इजाज़त अगली वीडियो तक के लिए। अल्लाह हाफिज़।